आज मैं आपको एनिमल्स नेम सिखाऊंगी। वो काऊ, डॉग, कैट, ये सब वाले नहीं, जो घर में पालते हैं वो नहीं, जो जंगल में रहते हैं उनके नाम बताऊंगी। चलो स्टार्ट करते हैं। LION लॉइन, लॉइन मतलब शेर। WOLF वुल्फ, वुल्फ मतलब भेड़िया। DEAR डियर, डियर मतलब हिरन। BEAR बेयर, बेयर मतलब भालू। TIGER टाइगर, टाइगर मतलब चीता। JACKAL जैकॉल, जैकॉल मतलब लोमड़ी। MONKEY मंकी, मंकी मतलब बंदर। CHIMPANZEE चिंपांजी, चिंपांजी मतलब बल मानुष। DINOSAUR डायनासोर, डायनासोर माने डायनासोर ही होता है। GIRAFFE जिराफ, जिराफ मतलब जिराफी होता है। PANDA पांडा, पांडा मतलब जो बर्फ में रहने वाले भालू होते हैं वो। KANGAROO कंगारू, कंगारू कंगारू ही होता है। और उसकी विशेषता ये है कि वो उसके पेट में एक थैली सी होती है, उसमें वो अपने बच्चे को रखता है। ELEPHANT एलिफेंट, एलिफेंट मतलब हाथी। ZEBRA ज़ेब्रा मतलब ज़ेब्रा ही होता है। अगर आप चाहे तो उसको काली और सफ़ेद धारियों वाला घोड़ा भी कह सकते हैं। CAMEL कैमल, कैमल मतलब ऊंट। ऊंट की विशेषता ये है कि वो रेगिस्तान में जहाज माना जाता है और ऊंट के पैर गद्दीदार होते हैं, जिससे वो आसानी से रेत में चल लेता है। ऊंट के गले में पानी की थैली होती है, क्योंकि रेगिस्तान में बहुत पानी की कमी होती है, इसलिए वो अपने गले में पानी भरकर रखता है ताकि उसको प्यास लगे तो वो पी ले। HORSE हॉर्स, हॉर्स मतलब घोड़ा। घोड़े को लोग शादी ब्याह में भी यूज़ करते हैं, घोड़े की फीमेल को घोड़ी, और उसको रेस में भी यूज़ करते हैं। BUFFLO बफेलो, बफेलो माने सांड। FOX फॉक्स, फॉक्स मतलब लोमड़ी। DONKEY डोंकी, डोंकी मतलब गधा। YAK याक, याक मतलब जंगली भैंस। अगर आपको हमारी ये वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इसको लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन का बटन ज़रूर दबा दीजिएगा। और कमेंट करके बताइए कि कौन सी वीडियो, अगली हम कौन सी वीडियो डालें। और बाय बाय।